तुझे मैं तीसरा टास्क दे रही हूँ, अगर इसे पार कर दिया तुम्हें बाहर जाने मिलेगा। चुड़ैल कहीं की। लेकिन इसमें भी एक शर्त है, तुम्हें ये पेंट ब्रश नहीं बनाना, किसी और चीज से बनाना। ठीक है। चंपा ये देख, बन गया तेरी पेंटिंग। वो तेरी, इतने ऐसे कैसे बना दिया?